Assalamu alaikum, welcome to my YouTube channel Cooking and Baking with Sanasif. Like my video, subscribe my channel and hit the bell icon. आज हम बनाएंगे स्प्रिंग रोल्स। चलो बनाते हैं। पैन में डालें, फिर कैरेट्स डालें, कैल्शियम डालें, आप साथ करो, करते रहो, साथ करो, कैबेज डालो, चिकन डालो, मिक्स करो, अब सॉल्ट डालो, पेपर डालो, अब सिंगल पाउडर डालो, अच्छे से मिक्स करो, व्हाइट पेपर डालो, सोया सॉस डालो, अच्छे से मिक्स करो, चिली सॉस डालो, मिक्स करो, नूडल्स डालो, मिक्स करो, अच्छे से मिक्स करो, रेडी। चलो और बनाए, पत्ती रखो, नूडल्स डालो, ऐसे ही डालना, ऐसे ही डालना, चलो और बना लो, ऐसे ही बनाना, ऐसे ही बनाना, ऐसे ही बनाना, एग लगाओ, बंद कर दो, जल्दी रोल, सस्ते रोल्स बनेंगे। अरे वाह, अरे वाह, अरे वाह। चल फ्राई करें, ऑयल गरम करो, रोल डालो, फ्राई करो, सर्व करो, खा लो। यम्मी यम्मी यम्मी। Thank you for watching.